हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं कि आप टाइपिंग आपको कौन से लैंग्वेज में देना होगा, हिंदी में देना होगा या फिर इंग्लिश में देना होगा। और पीडब्ल्यूबीडी वाले कैंडिडेट्स को टाइपिंग कैसे छोड़ेंगे वो, तो फिर उनके लिए कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, कौन सा डॉक्यूमेंट उन्हें बनाना पड़ेगा। तो उससे पहले फ्रेंड्स, वैसे अभ्यर्थी जो कि टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफाई किए हैं उनको बहुत बहुत बधाई। और वैसे अभ्यर्थी जो रह गए हैं कुछ मार्क्स से, बहुत ज़्यादा आपको भी घबराने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। सामने रेलवे ग्रुप डी का ही एग्ज़ाम है, तो आप उसके लिए प्रिपेयर करते रहें, डेफिनेटली वहाँ पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, एक एक करके इन बातों के ऊपर चर्चा करते हैं और जानते हैं कि आपको कौन से लैंग्वेज के अंदर टाइपिंग देना होगा और पीडब्ल्यूडी वाले कैंडिडेट हैं उनको किस प्रकार से डॉक्यूमेंट बनाना होगा। ठीक है, तो देखिए, किसी भी वेबसाइट से आपको इस तरह का जो रोल नंबर वाला लिस्ट है वो डाउनलोड कर लेना है, चाहे वो लेवल 2 का हो या फिर लेवल 5 का। फिलहाल तो मैंने आरआरबी सिलीगुड़ी जोन से ये आपका लेवल 2 का डाउनलोड करके रखा है लिस्ट। तो साथियों, यहाँ पे देखिए, आपको सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ पॉइंट नंबर 6 के विषय में। देखिए, पॉइंट नंबर 6 में आपको बता दिया गया है कि द सीबीटीएसटी विल बी टेंटेटिवली शेड्यूल फ्रॉम 12 अगस्त 2022 ऑनवर्ड सब्जेक्ट टू द प्रिवेलिंग कंडीशन। तो यहाँ पे आपको मेंशन कर दिया है कि आपका जो टाइपिंग स्किल टेस्ट होना है वो 12 अगस्त को होना है। सब्जेक्ट टू द प्रिवेलिंग कंडीशन बोला है और टेंटेटिव बोला है। देखिए, टेंटेटिव बेशक बोला है, बट आपका एग्ज़ाम डेफिनेटली इस तारीख को हो जाएगा, क्योंकि कोई वैसा महामारी कोरोना का तो है नहीं, तो यहाँ पे आपका एग्ज़ाम हो जाना तय है। और वैसे भी टाइपिंग स्किल टेस्ट जो है वो एक दिन का काम होता है, बहुत ज़्यादा 2-3 दिन में ये होता नहीं है। तो आपको डेफिनेटली 12 अगस्त से एग्ज़ाम आपका हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि सिटी इंटीमेशन कब आता है फ्रेंड्स। इसके विषय में आपका 7वां नंबर पॉइंट में मेंशन किया गया है कि आप आरआरबी की वेबसाइट से इसके रिगार्डिंग सिटी इंटीमेशन और एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। आपको तो ये भली बात ही पता है कि 10 दिन पहले आपको सिटी इंटीमेशन मिल जाएगा और 4 दिन पहले आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे। तो ये तो खैर रही बेसिक बात है। अब मुख्य रूप से अपनी बातों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं फ्रेंड्स, जो कि पॉइंट नंबर 3 के ऊपर डार्क करके बताया गया है आपको। देखिए साथियों, यहाँ पे 3 नंबर पॉइंट के अंदर आपको बोला गया है शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट फॉर सीबीटीएसटी। वैसे अभ्यर्थी जो कि कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफाई किए हैं शुड एक्सरसाइज देयर ऑप्शंस। उन्हें अपना ऑप्शन चुनना पड़ेगा फॉर टाइपिंग लैंग्वेज। टाइपिंग भाषा को चुनना होगा, हिंदी या फिर इंग्लिश। ठीक है, यहाँ पे देखिए, थोड़ा सा मैं आपको इसको आगे करता हूँ। आइदर इंग्लिश एंड हिंदी इन द ऑफिशियल वेबसाइट्स ऑफ रिस्पेक्टिव आरआरबी इफ द कैंडिडेट हैज़ नॉट चूजन द लैंग्वेज विद इन द स्टिपुलेटेड टाइम द डिफ़ॉल्ट टाइपिंग लैंग्वेज विल बी इंग्लिश। तो साथियों, वैसे अभ्यर्थी जो कि टाइपिंग टेस्ट के लिए अपना लैंग्वेज नहीं चुनते हैं, उनका डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश हो जाएगा। बाकी आप चुन सकते हैं कि आपको कौन सा लैंग्वेज के अंदर टाइपिंग देना है। हिंदी में देना है तो हिंदी चूज कर ले, इंग्लिश में देना है तो इंग्लिश चूज कर ले। ये कहाँ चूज करना होगा, तो साथियों आपके आरआरबी, आप जिस भी जोन से फॉर्म भरे हैं, देखिए अभी तक टोटल 20 बोर्ड का एग्जाम हो चुका है, गुवाहाटी बोर्ड का एग्जाम नहीं हुआ है। तो आप जिस भी बोर्ड से फॉर्म भरे हैं उसी बोर्ड की वेबसाइट के ऊपर आपको लिंक उपलब्ध करवाया जाएगा। उसी लिंक में जाकर के आप अपना लैंग्वेज को चूज कर सकते हैं। यदि आप नहीं चूज करते हैं फ्रेंड्स, तो आपका डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज जो है वो इंग्लिश हो जाएगा। अभी मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आपका लिंक जो है वेबसाइट के ऊपर कब जारी होगा और कब से अपना भाषा को आप चूज कर पाओगे। ठीक है, चौथा नंबर पॉइंट के अंदर सबसे पहले देख लेते हैं साथियों, ये आपका पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के रिगार्डिंग है। तो बोला गया है शॉर्टलिस्टेड पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स हु आर परमानेंटली डिसेबल्ड ड्यू टू ब्लाइंडनेस एंड लो विजन। देखिए आगे, लो विजन, सेरिब्रल पैलेसी एंड लोकोमोटर डिसेबिलिटी विथ नॉट लेस देन 40% permanent disability are exempted from the appearing CBTST. Such eligible PWBD candidates have to upload a scanned copy of typing skill test exemption certificate annexer VE of CN number 1/2019 issued by the competent medical board in the website of respective RRB before conduct of typing CBT TST। ठीक है, तो साथियों वैसे अभ्यर्थी जो कि पीडब्ल्यूबीडी वाले कैंडिडेट है और वो टाइपिंग स्किल उनको नहीं देना, यहाँ पे उनके लिए छूट है। लेकिन भाई, वो छूट का किस प्रकार इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इनके लिए ना फ्रेंड्स, उनको देखिए, जो आरआरबी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ था एनटीपीसी का, उसमें से एनेक्सर VE है, वो अभी मैं डाउनलोड करके आपको दिखा दूंगा। उस एनेक्सर VE फॉर्म को वहाँ से डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद उसमें आपको अपना नाम पता जो भी एड्रेस भरना है, उसके बाद मेडिकल ऑफिसर से उसे सील और मुहर करवाना है और फिर आरआरबी की वेबसाइट पे आपको अपलोड करना है। आप किस आरआरबी, तो जिस भी आरआरबी से आप फॉर्म भरे हैं उस आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर लिंक जारी किया जाएगा और आपको फॉर्म वहाँ पे जाकर के अपलोड कर देना है। अब जानते हैं साथियों कि आपका ये लिंक जो है वो कब उपलब्ध करवाया जाएगा आपको टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए और साथ में ये पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का फॉर्म को अपलोड करने के लिए। तो देखिए, इसके विषय में भी 5वां नंबर पॉइंट में क्लियर कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए साथियों, बोला है द लिंक फॉर एक्सरसाइजिंग टाइपिंग लैंग्वेज ऑप्शन एंड अपलोडिंग द टाइपिंग स्किल
टेस्ट एग्जाम्शंस सर्टिफिकेट फॉर PWD कैंडिडेट विल बी प्रोवाइडेड शॉर्टली इन द वेबसाइट ऑफ रिस्पेक्टिव RRB। तो देखिए साथियों, यहाँ पे कह दिया है आपको कि वैसे कैंडिडेट जो कि टाइपिंग में एग्जाम्शन छूट चाहते हैं, टाइपिंग के अंदर PWD वाले कैंडिडेट जो छूट चाहते हैं, और साथ में जो जनरल कैंडिडेट है अपना टाइपिंग स्किल, टाइपिंग लैंग्वेज चूज करना चाहते हैं, उनके लिए रिस्पेक्टिव RRB के ऊपर तुरंत लिंक जो है वो उपलब्ध करवाया जाएगा। जानते हैं फ्रेंड्स कि आपका लिंक जो है ये कब जारी किया जाएगा। तो देखिए आज 19 तारीख है, कल से यानी 20 तारीख के आसपास आपका जो है वो लिंक जारी कर दिया जाएगा। खैर जैसे लिंक जारी होता है फ्रेंड्स, मैं आपको तुरंत बता दूंगा कि कैसे आपको लैंग्वेज चूज़ करना है और कैसे आपको PWD वाला फॉर्म जो है वो अपलोड करना है। उससे पहले खैर अभी मैं आपको बता देता हूँ साथियों, PWD वाला कैंडिडेट का आपको कैसे वो एनेक्सर भी ढूंढना है और कैसे उसे डाउनलोड कर लेना है, और उसमें किस प्रकार से आपको मेडिकली साइन मोहर करवाना है। तो चलिए फ्रेंड्स, RRB का ऑफिशियल नोटिफिकेशन खोलते हैं। देखिए साथियों, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन था जो कि NTPC का था। अब चलिए मैं आपको एनेक्सर भी के विषय में यहाँ पे दिखा देता हूँ कि कहाँ से आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा आपको टाइम लग सकता है फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे ढूंढ के बता देता हूँ कि कहाँ पे आपको ये चीज़ मिलने वाला है। तो थोड़ा सा वेट करें फ्रेंड्स, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए, हाँ अब आपको यहाँ पे मिल जाएगा, थोड़ा सा वेट कर लें आप थोड़ा सा फ्रेंड्स। तो साथियों देखिए आपके सामने ये खुल करके आ चुका है एनेक्सर नंबर भी, जो कि RRB के ऑफिशियल साइट से मैंने खोल के दिखाया आपको। और चाहो तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद अपना यहाँ पे एड्रेस वेड्रेस लिख करके इसे आपको अपलोड करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे लिखा है सर्टिफिकेट फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट एग्जाम्शंस फॉर पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़। तो यहाँ पे ये जो सर्टिफिकेट है वो टाइपिंग स्किल के एग्जाम्शंस के लिए है, टाइपिंग स्किल में छूट के लिए, ठीक है। यहाँ पे आपको देखिए बताया गया है नेम एंड एड्रेस ऑफ द इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट। तो यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट नंबर डाल देना है, मतलब कि जो भी डॉक्टर का सर्टिफिकेट नंबर होगा वो चीज़ आपको, बाकी डेट यहाँ पे मेंशन कर देना है। यहाँ पे आपको नाम मेंशन कर देना है साथियों, यहाँ पे आपका फादर नेम को मेंशन कर देना है, ठीक है। और किससे आप परमानेंटली डिसेबल, मतलब किससे कौन सा समस्या है आपको, डिसेबिलिटी कौन सा है, कुल मिलाकर वो डिसेबिलिटी को यहाँ पे भर देना है। और फिर साथियों यहाँ पे देखिए आपको अपना फ़ोटोग्राफ पेस्ट कर देना है और यहाँ पे आपको नीचे में सिग्नेचर कर देना है, ठीक है। बाकी जो भी डिसेबिलिटी है फ्रेंड्स यहाँ पे आप टिक कर लें। देखिए आपको यहाँ पे लोकोमोटर और सेंट्रल पहले से यहाँ पे जो भी है ब्लाइंडनेस और लो विज़न, और नीचे ये भी कह दिया है कि डिलीट द कैटेगरी विच एवर इज़ नॉट एप्लीकेबल। तो जो कैटेगरी आपका नहीं है उसको आप डिलीट कर दें, मतलब थोड़ा सा काट दें, बाकी जो है उसको आप रहने दें, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डॉक्टर से साइन और मोहर करवा लेना है। नीचे में आपको देखिए यहाँ पे बता दिया गया है सिग्नेचर ऑफ डॉक्टर, और यहाँ पे आपका देखिए यहाँ पे डेट डाल देना है, प्लेस डाल देना है, और यहाँ पे मेडिकल जो भी डॉक्टर से आप करवाएंगे उनका ये मोहर होगा, सील होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स ये भी जानकारी आपको समझ में आई होगी। ये जानकारी उसके बाद इसे अपलोड करके, इसे डाउनलोड करके फाइनली इसको भर करके RRB की ऑफिशियल वेबसाइट पे से अपलोड कर देना है, ठीक है। तो ये सारी जानकारी उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स समझ में आई होगी। कोई और क्वेरी रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, मैं आपको अवश्य रिप्लाई करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।